हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं फ्रेंच टोस्ट। फ्रेंड्स, वैसे तो फ्रेंच टोस्ट एग से बनता है, बट आज हम वेज फ्रेंच टोस्ट बनाएंगे जिसमें एग का बिल्कुल भी यूज़ नहीं होगा। तो आइए देखते हैं इसमें कौन से इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं। तो आइए गाइस, हम देखते हैं फ्रेंच टोस्ट बनाने के लिए कौन से इंग्रेडिएंट्स की नीड होती है। हमें चाहिए बेसन, एक छोटा प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया, पानी, एक ब्रेड स्लाइस, रेड चिली पाउडर, सॉल्ट, चाट मसाला एंड ऑयल। चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंच टोस्ट बनाना। गाइस, सबसे पहले हम गैस स्टोव ऑन करेंगे। उसके बाद हम सबसे पहले बेसन में डालेंगे सॉल्ट टू टेस्ट, थोड़ी सी रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा पानी। फिर हम इस बैटर को विस्क की हेल्प से विस्क करेंगे। फ्रेंड्स, हमारा बैटर रेडी है। तो आइए, और हमारा पैन भी गर्म हो चुका है। अब हमें इस बैटर में इस ब्रेड को डिप करना है। इसके बाद पैन में हम ऑयल डालेंगे। ऑयल में हम डालेंगे थोड़ी सी हरी मिर्च, थोड़ा सा ओनियन, थोड़ा सा हरा धनिया, और उसके बाद हम इस ब्रेड स्लाइस को इस पैन में रख देंगे। इसके बाद हमें ऑयल डालना है और इसके बाद हमें सिम पे 2 मिनट्स के लिए इसे कवर करके नीचे से रख देना है। फ्रेंड्स, 2 मिनट्स हो चुके हैं। तो अब हम देखते हैं कि हमारा फ्रेंच टोस्ट नीचे से सिका है या नहीं। और 1 मिनट इसे हम फुल पे रखेंगे जिससे ये थोड़ा सा और करारा हो जाए। तब तक हम इसके ऊपर ग्रीन चिलीज, जो इसकी नेक्स्ट साइड थी जो अभी कच्ची है, इसे हमें सीखना है अभी। उस तरफ हम डाल देंगे ग्रीन चिलीज, कोरिएंडर एंड थोड़ा सा ओनियन, और इसके बाद हम इसे टर्न करेंगे। 2 मिनट हो चुके हैं। अब हम देखते हैं इसकी नेक्स्ट साइड। देखिए फ्रेंड्स, ये नेक्स्ट साइड भी अच्छी तरह से क्रंची हो चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे। मैंने इसे केचप के साथ सर्व किया है। फ्रेंड्स, आप इसे ग्रीन चटनी या तो केचप के साथ भी ये बहुत यम्मी लगता है। आइए इसे हम कट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।